Welcome to the channel Easy Trick for Computer Science students and as well as those students who learn something new in the computer science field. Next part of the logic lab and another previous part available on the channel and the previous part link available into the description box. So you will check it out and after that you will see that video. This is the next part of the logic lab under the artificial intelligence and the propositional logic number part 4. We already covered the part 1, 2 and 3 available into the channel and the previous part video link available into the description box. So those students who don't see that the previous video, kindly see the previous video and after that you will shift into that particular tutorial. You will grab the good knowledge and the artificial intelligence that how you will represent the knowledge representation with the tautology facts. And we already covered all the topics of the truth functions also. The link also available at every video's description box with the previous videos. That is, when you will fetch that particular link, the video will already grab with the previous paths. So those students who don't learn any part of the artificial intelligence under the logic labs, kindly see all the videos and after you will shift into that videos, that particular tutorial definitely will grab you the good knowledge into your mind for the future reference under the artificial intelligence. So in this tutorial we will cover about the next part of the logic lab under the propositional logic, that is the logical equivalence in the propositional logic. The logical equivalence means that if we have two statements, there are this one and this one, so prove that is equivalent to this. Prove that if left hand side is equals to right hand side, that is the logical equivalence. The definition is two statements are said to be logical equivalent if these equivalence is always true. Tabhi wo logical equivalence जो है वो कहलवा सकती है या कंटिन्यू कर सकती है. अगर लेफ्ट हैंड साइड इक्वलेंट टू राइट हैंड साइड आता है, उस सिचुएशन में हम कह सकते हैं कि दो पार्ट जो है वो इक्वलेंट स्टेटमेंट के ऊपर बोल रहे हैं. फॉर एग्जांपल कि दो तरह की पार्ट हमारे पास कोई डेवलपमेंट में मशीनरी बनी हो और मशीनरी में हमने उनका स्टेमिना या चेक करना हो या उसकी पावर, मान लो कोई कार बन रही है, कोई आपका पार्ट बन रहा है ऐसा जिसमें ये चेक करना है कि इंजन की स्पीड कितनी होती है. मतलब अगर वो 50 किलोमीटर्स 100 की स्पीड से चलता है तो कार की जो एवरेज वैल्यू है वो कितनी हो सकती है. फॉर एग्जांपल जैसे मार्केट में मल्टीपल तरह की कार्स अवेलेबल है, फॉर एग्जांपल टाटा की एक कार हो या फिर एक आपके मारुति जो ब्रांड है उसकी कार हो, दोनों का कॉम्बिनेशन किसी ने ये चेक करना हो सिमुलेशन एनवायरनमेंट में कि 50 किलोमीटर हम चलाते हैं बट विद द स्पीड ऑफ द 100 एंड द एवरेज दोनों की कितनी निकलती है. अगर तो इक्विवेलेंट निकल आती है तो मींस इक्विवेलेंट है, आप कोई भी पार्ट ले सकते हो. और अगर इक्विवेलेंट नहीं निकलती तो आपको तब भी पता लगेगा कि इशू है इसमें, तो आप उसको प्रेफरेंस नहीं दो. सो मशीनरी बनाते टाइम भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी में सिमुलेशन एनवायरनमेंट में भी ये ध्यान रखना होता है कि आपको इक्विवेलेंस दिलानी ही पड़ती है. एंड लॉजिकल इक्विवेलेंस जो है दैट इज इंश्योर्ड करता है वो हमें कि ऑल द ट्रूथ टेबल वैल्यूज आर आइडेंटिकल, सेम होनी चाहिए फॉर बोथ स्टेटमेंट्स. दो स्टेटमेंट्स जिसको आप लेके चल रहे हो उसके लिए जो वैल्यूज पास ऑन करोगे, जो ट्रूथ टेबल की वैल्यूज पास ऑन करनी है और द फंक्शनलिटी ऑफ द वैलिडिटी इनवैलिड आर्गुमेंट्स एंड द अदर पार्ट्स, वो हमेशा सेम होनी चाहिए. फॉर एग्जांपल हमारे पास ये एक नोटेशन है पर्टिकुलर प्रोपोजिशन लॉजिक की कि पी इक्वल्स टू नॉट ऑफ नॉट पी. एक हम ले लेते हैं पी, द रूल इज, ये हम बड़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स एंड निगेशन ऑफ पी. सर फर्स्ट ऑफ ऑल ये ब्रैकेट सॉल्व होगी ना, तो निगेशन ऑफ पी जो होगा हमारा, हमने लेनी है कि
इससे रिवर्स, ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स, फॉल्स का ट्रू, फॉल्स का ट्रू। अगेन वो बोल रहा है कि नोटेशन क्या है, कि जो आपने नेगेशन लिया है फिर उसका नेगेशन लेंगे। जब नेगेशन का ही नेगेशन लोगे तो ऑटोमेटिकली वैल्यू रिवर्स पार्ट पे आएगी, फॉल्स ट्रू, ट्रू फॉल्स, फॉल्स। मीन्स कि इसकी वैल्यूज जो थी ये देखो, और इसकी वैल्यूज जो है वो इक्वलेंट प्रूफ हो चुकी हैं। तो ऐसे पार्ट को हम बोलते हैं लॉजिकल इक्वलेंस का पार्ट। ये है डेफिनेशन, क्लैरिटी का सिंटेक्स एंड द नोटेशन। अगर एग्जाम में भी आपको आ जाए तो आपने ये सारा एक्सप्लेन करके आना है। एंड द नेक्स्ट हम इसका न्यूमेरिकल देख लेते हैं, लॉजिकल इक्वलेंस का। द न्यूमेरिकल स्टार्ट विद द नेगेशन पी डिसजंक्शन क्यू, मीन्स पी और क्यू लेफ्ट हैंड साइड पे और है और नेगेशन, एंड ऑन द राइट हैंड साइड नेगेशन एंड कंजंक्शन मीन्स एंड। हमेशा ही लॉजिकल इक्वलेंस में जो पार्ट स्टार्ट होता है, अगर और से हो रहा है तो एंड की तरफ जाएगा, एंड से हो रहा है तो और की तरफ जाएगा। सबसे पहले वेरिएबल के हिसाब से हमने देख लिया कि हमारे पास टू ही वेरिएबल्स हैं, और रूल ये कहता है टू वेरिएबल्स हैं तो फोर रोज का बनाना है। पी के लिए वैल्यूज ले लो, ट्रू ट्रू, फॉल्स फॉल्स, एंड द नेक्स्ट ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स। देखिए उन स्टूडेंट्स को डेफिनेटली वो वीडियोज चेकआउट करनी पड़ेंगी जो कि ट्रूथ टेबल में उसके इम्प्लीमेंटेशन में आपको बताई गई है, कि दैट हाउ यू विल रिप्रेजेंट द वैल्यूज इन टू द फोर रोज एंड इन टू द एट रोज, तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट पार्ट, निगेशन भी लिया हुआ है, पी का भी और क्यू का भी। पहले निगेशन पी का ले लीजिए, इसकी रिवर्स वैल्यू आ जाएंगी, फिर क्यू का ले लोगे इसकी रिवर्स आ जाएगी। देन हमने प्रूव करना है लेफ्ट हैंड साइड को पी और क्यू, पी और क्यू मीन्स इन दोनों का जो है, ये मैंने पहले भी आपको ट्यूटोरियल में प्रोपोजिशन लॉजिक के समझा दिया है कि ट्रू वन एंड फॉल्स जीरो, मतलब एक भी है अगर और के केस में तो उसने हमें रिटर्न करनी ही करनी है, वन ट्रू, वन ट्रू, वन ट्रू, इसमें जीरो जीरो है तो उसमें फॉल्स रिटर्न कर दी उसने। वैसे भी रूल यही कहता है कि एक भी ट्रू हो तो आप और में रिटर्न कर सकते हो। नेक्स्ट पार्ट है निगेशन ऑफ पी और क्यू, मतलब पी डिसजंक्शन क्यू का आपने निगेशन लेना है इसी पार्ट का। इस पार्ट का जब आप निगेशन लोगे तो ट्रू वैल्यू हो जाएगी फॉल्स, फॉल्स हो जाएगी ट्रू, सिर्फ ये वैल्यू फॉल्स वाली ट्रू रहेगी हमारी, बाकी सारी फॉल्स हो जाएंगी। नेक्स्ट पार्ट कहता है आपको कि निगेशन ऑफ, ये देखो यहाँ क्या कह रहा है, ये सिंबल भी निगेशन का ही है, किसी और चीज़ का नहीं है। निगेशन का सिंबल ये भी होता है ना, ये भी होता है, निगेशन ऑफ पी एंड स्टेटमेंट, निगेशन ऑफ पी एंड क्यू को जो बोल रहा है वो निगेशन हमने लेना है इन दोनों का, इन दोनों का भी ले सकते हो। और आपको नेगेशन ऑफ पी रूल ही कहता है कि इसका लो, इन दोनों के ऊपर अगर आप एंड जलाओगे तो फॉल्स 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 ही आना है, फॉल्स ट्रू फॉल्स ही आना है, क्योंकि एंड की कंडीशन कुछ और कहती है ना, ट्रू फॉल्स फॉल्स ही आना है, ट्रू ट्रू नहीं, सिर्फ ट्रू आपको रिटर्न करना है। और हमने स्टार्टिंग वैल्यू की है जो पार्ट की, वो की है लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल्स टू राइट हैंड साइड। इज दैट पॉसिबल कि वो पार्ट की जो वैल्यूज है हमारे पास इक्वलेंट रिलेशन में आ रही हैं? अगर तो आ रही है, देखो इक्वलेंट रिलेशन में, तो पार्ट प्रूफ हो रहा है कि ये पार्ट है, ठीक है, पार्ट के अंदर वैल्यूज अवेलेबिलिटी है। तो ये नेगेशन एंड में था और हमारा ये नेगेशन जो है वो और में था, ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये राइट हैंड साइड है। एंड लॉजिकल इक्वलेंस के अकॉर्डिंग टू प्रूव हो गया है कि जो वैल्यूज लेफ्ट हैंड साइड की है वही वैल्यूज हमारी राइट हैंड साइड की। सो ये है लॉजिकल इक्वलेंस का पार्ट। इन केस अगर ये इक्वल नहीं आती तो ये ना तो लॉजिकल इक्वलेंस का पार्ट हो सकता था, ना ही हम इसको टोटोलॉजी के पार्ट के अंदर डाल सकते हैं, ना ही ये वैलिड स्टेटमेंट भी हो सकती है। सो ये प्रोपोजिशन लॉजिक का एक बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है जिसको ज़रूर आपने अपने माइंड में रखना है कि लॉजिकल इक्वलेंस का पार्ट जो है वो कैसे हमने सॉल्व करना है, अगर हमें आ जाता है प्रूव कैसे करना है। प्रूव हो जाएगा अगर आपको वैल्यूज लेफ्ट हैंड साइड की इक्वल टू राइट हैंड साइड मिल जाती है।
सो ये हमारा आज का टॉपिक था. सो द नेक्स्ट ट्यूटोरियल विल बी अपलोडेड वेरी सून विद इन द 24 आवर्स. सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग एनी वीडियो ट्यूटोरियल यू विल कमेंट इन टू द कमेंट बॉक्स. द आंसर विल बी रिप्लाई विद इन द 24 आवर्स. एंड इफ यू फील दैट दैट द चैनल इज वेरी हेल्पफुल टू ऑल ऑफ यू काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड शेयर विद योर नियर डियर्स एंड फ्रेंड्स that all will grab the good knowledge under the artificial intelligence. So stay tuned with the channel for the more videos. Thank you.